मेहता जी, आपका फ़ोन आया है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए मेहता जी। ज़रा सा टाइम निकल के अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए। आपका अर्जेंट मीटिंग होने वाला है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए मेहता जी। मिस्टर मेहता जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है मेहता जी। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल मेहता जी।